हाय एवरीवन। आज का वीडियो जो है वो अगेन स्मोकिंग से रिलेटेड है। इसमें मैं एक छोटा सा एक वीडियो है। इसमें मैं आपको क्या बताने वाली हूँ कि आपके लंग्स में जो सेल होते हैं वो किस तरीके से अफेक्ट होते हैं स्मोकिंग के बाद में। मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको समझाने की कोशिश करने वाली हूँ। तो आइए चलते हैं, देखते हैं मेरा वीडियो। स्मोकिंग का जो धुआं होता है उसमें 4000 से भी ज़्यादा केमिकल्स होते हैं, जैसे हाइड्रोसाइनाइड वगैरह। तो ये जो केमिकल्स होते हैं ये आपके शरीर के लिए बहुत ही हानिकारक होते हैं। हर सिगरेट के पैकिंग के ऊपर एक वार्निंग तो होती है और हर पीने वाला उस वार्निंग को एक ना एक बार तो ज़रूर देखता ही। ये जो स्मोकिंग का धुआं होता है उसमें से जो केमिकल्स निकलते हैं वो आपके सेल, जो नॉर्मल सेल होते हैं लंग के, उनको वो कैंसरस सेल में ट्रांसफ़र करता है। यानी कि एक नॉर्मल सेल को कैंसर सेल बना देता है और जिसकी वजह से लंग कैंसर के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो बेसिकली लंग्स में 2 प्रकार के सेल होते हैं मेजर। एक होते हैं सीलिएटेड सेल। सीलिएटेड सेल यानी कि जो आपके लंग में जो बलगम बनता है जो बलगम बनता है उस बलगम को वो बाहर निकाल के फेंकता है। और दूसरे होते हैं गोबलेट सेल, जो कि खुद लंग्स के अंदर बलगम बनाते हैं ताकि आपके लंग्स जो है वो मॉइस्ट रह सके, मॉइस्चर उसमें बना रह सके, ड्राई ना हो। सो जब आप स्मोक करते हैं तो इनमें क्या चेंजेस आते हैं कि जो सीलिएटेड सेल होते हैं इनके नंबर कम होने लग जाते हैं और साथ में इनकी गति जो है वो बहुत तेज होने लगती है। वही गोबलेट सेल जो है वो बहुत ज़्यादा बलगम बनाने लगता है, बहुत ज़्यादा प्रमाण में। वो स्मोकिंग से क्या हो जाता है कि आपके शरीर में बलगम बहुत ज़्यादा जमा होने लगता है और जो बलगम निकालने वाले सेल है वो घटने लगते हैं और साथ में बलगम निकालने वाले जो सेल है वो साथ ही में बहुत स्पीड से काम कर रहे होते हैं। तो इस वजह से क्या होता है कि सबसे पहले स्मोकर्स को जो होता है वो होता है कफ। स्मोकर्स कफ कहते हैं जिसे, या खांसी कहते हैं जिसे। उनको बहुत ज़्यादा खांसी होती है और उनको बार बार थूकने का मन करता है, बिकॉज सीलिएटेड सेल कंटिन्यूएशन में उस बलगम को निकाल के फेंकते रहते हैं और स्टिल आपके शरीर में बलगम बना हुआ रहता है। तो इसीलिए स्मोकर्स को जनरली कफ का इशू होता है। सो बेसिकली बलगम बनाने वाले सेल्स जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं और बलगम निकालने वाले सेल जो है वो कम हो जाते हैं। ठीक है, इनसे कई तरह की बीमारियां होती है, जैसे कि सीओपीडी हो गया, क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज जिसे कहते हैं, अस्थमा, बहुत सारी चीज़ें होती है। तो हम इस वर्जन में सीओपीडी देखते हैं कि इसमें क्या होता है। आपके जो हेल्दी सेल, जो नॉर्मल सेल है वो डैमेज होने की वजह से आपकी सांस जो है वो फूलने लग जाती है सीओपीडी में। उसकी वजह से आपको बहुत खांसी आने लगती है और इसी को हम स्मोकर्स कफ भी कहते हैं। और इसी वजह से आपको बार बार थूकने का मन भी करता है। जनरली इस कंडीशन में कैंसर बढ़ने का जो चांस है वो बढ़ जाता है। और जब इसका रूपांतर कैंसर में होने लगता है तो आपको सबसे पहले आपकी खांसी में खून दिखाई देता है, आपके चेस्ट में पेन होने लगता है और जब भी आप खांसते हो उसमें से बलगम निकलते रहता है, सांस बहुत ज़्यादा फूलने लग जाती है, चक्कर आना, ये सब चीज़ें आपको इन सब डिजीज़ में दिखाई देती है। सीओपीडी में आपको हर रोज़ के जो काम करने में जो है वो बहुत दिक्कत होने लगती है और आप इस कंडीशन में इंसान जो है वो बेड से तक उठ नहीं पाता है, इतना ये बेजार कर देता है। वही अगर आप स्मोकिंग छोड़ दें तो क्या होता है, इसका रिवर्स रिएक्शन होता है। इन 72 घंटों में आपके सीलिएटेड सेल जो है वो रिपेयर होने लगते हैं, उनका वर्किंग नॉर्मल होने लगता है 5 दिन के अंदर। बलगम बनाने वाले जो सेल है वो कम बलगम बनाते हैं और 5 साल में, अगर आपने कंटिन्यू स्मोकिंग बंद रखी तो 5 साल के अंदर आपके कैंसर होने के चांसेस जो है वो कम हो जाते हैं और जो प्री कैंसरस सेल्स जो बने हैं वो नॉर्मल होने लग जाते हैं। अस्थमा, सीओपीडी, न्यूमोनिया, इन जैसी बीमारियां जो है इनका मात्र 5% ही रह जाता है आपके शरीर में होने का चांसेस। सो इस तरीके से स्मोकिंग क्या अफेक्ट करती है और स्मोकिंग छोड़ने के बाद सेल्स को क्या अफेक्ट होता है मैंने आपको इस वीडियो में बताया। छोटा सा वीडियो है, इंफॉर्मेटिव वीडियो है, तो आपकी जान पहचान वाले लोगों के साथ शेयर करें ताकि उनमें इस बारे में जागरूकता बढ़े। थैंक यू सो मच, बाय।